तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये है कैबेज, जिसको मैंने बहुत ही बारीक फाइनली चॉप्ड किया है। सो यस, हमें लेना है 1 कटोरी बेसन, 1 कटोरी चावल का आटा, थोड़ा सा नमक, मिक्स करने के लिए पानी, और ये है धनिया के पत्ते, मिर्ची और थोड़ा सा लहसुन। तो आइए अब हम इसे मिक्स करते हैं। ध्यान रखिए कि आप जितना भी बेसन यूज कर रहे हैं उसी क्वांटिटी का आप चावल का आटा भी यूज करें। मतलब जितनी क्वांटिटी बेसन की होगी उतनी ही क्वांटिटी चावल के आटे की भी होगी। गया है अच्छे से, ऐसी इसकी कंसिस्टेंसी है, आप ये देख सकते हैं। इसी तरह आपको बैटर को मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें धनिया डालते हैं। धनिया को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बैटर में। तो अब हमारा बैटर पूरी तरह से रेडी हो गया है। अब हम इसमें ये कैबेज डालेंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें दिख रही है।